हेलो दोस्तों, मैं रामनिका गांधी होम्योपैथी विशेषज्ञ हूँ और होम्योपैथी से विभिन्न विभिन्न प्रकार की बीमारियों समस्याओं में निदान बताती रहती हूँ। इसलिए आप मेरे इस वीडियो को पूरी तरह से आपसे देखें। अभी के मौसम में यानी कि मार्च का जो महीना होता है वह व्यक्ति को ठंडा व कभी कभी गर्मी प्राय क्रम से आते रहते हैं, जिसकी वजह से हमारे जो इम्यूनिटी है उसमें बहुत ज़्यादा सामंजस्य बैठाने में दिक्कत होती है और इम्यूनिटी वीक हो जाती है, जिसकी वजह से कभी सर्दी जुकाम होता है, कभी टॉन्सिल बढ़ जाते हैं, कभी खांसी का दौरा पड़ता है व कभी कभी देखेंगे कि आँख आने की समस्या उत्पन्न हो जाती है। लेकिन आज मैं बात करूंगी, अभी वर्तमान में देखा गया है कि पूरे भारतवर्ष में ऐसी खबरें आ रही हैं, खास तौर पे हमारे शहर में बहुत ज़्यादा टॉन्सिलाइटिस की समस्या उत्पन्न हो रही है। यह टॉन्सिल हर घर में देखने व सुनने को मिल रहा है। अभी का जो टॉन्सिलाइटिस है वह स्ट्रेप्टोकोकस नाम की एक जो बैक्टीरिया है जिसकी वजह से यह फैल रहा है। इसके वजह से आपके सिर्फ टॉन्सिल में ही सूजन नहीं आती, बल्कि इस इन्फेक्शन की वजह से आपके आँख में भी इन्फेक्शन हो रहे हैं, आपके कान में भी इन्फेक्शन हो रहे हैं, वह कान से म्यूकस डिस्चार्ज होना शुरू हो रहा है। आपको निगलने, बोलने, खाने पीने में बहुत ज़्यादा दिक्कत महसूस हो रही है। स्ट्रेप्टोकोकस नाम की जो इन्फेक्शन है यह इस तरह के मौसमों में अक्सर होता है और आप इस जानकारी का परीक्षण तब कर सकते हैं जब आप मरीज का जो है मुंह को आप फाड़वाते हैं तो उसे मुंह फाड़ने में भी बहुत ज़्यादा कष्ट महसूस होता है। जो नॉर्मल टॉन्सिलाइटिस होती है उससे कहीं ज़्यादा पेन होता है। इसमें क्या होता है कि टॉन्सिल में तो इन्फेक्शन होती ही है, साथ में उसके दोनों तरफ जो आपकी जो झिल्ली है उसमें भी आपको इन्फेक्शन होता है और धीरे धीरे ये इन्फेक्शन इतना फैलता है कि आपकी आँखों में भी इसका देखा गया है। जैसे आपको ऐसा महसूस होगा कि आँख आने लगे हैं, आँख से आपके आँखों में जो है कि आँख चिपकने लगे हैं, म्यूकस आने लगी है, कान से म्यूकस आने लगी है। तो ऐसी जो इन्फेक्शन होती है यह स्ट्रेप्टोकोकस नाम के इन्फेक्शन के आपके शरीर में इंजर्ड होने की वजह से होती है। ऐसी स्थिति में बहुत व्यक्ति को दिक्कत होता है, तो इसके लिए होम्योपैथी में दवाई है स्ट्रेप्टोकॉक्सिन 200 आप ले। यह इसी से तैयार दवा है, यह एक वैक्सीन का काम करता है। इससे अगर कोई व्यक्ति पीड़ित हो गया है तो ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति को वह जल्दी ठीक होने में मदद करती है। अगर यह आपके घर में किसी एक व्यक्ति को हुई है तो आप पूरे परिवार को यह दवा करीब 1-2 दिन आप आवश्यक रूप से लें, चूँकि इससे यह इन्फेक्शन आपके अन्य सदस्यों में न फैले। इसलिए आप स्ट्रेप्टोकोकसिन नाम की जो 200 में इसकी एक मेडिसिन आप बाज़ार से लेकर आएँ और इसे अपने घर में रखें। अगर आपके क्षेत्र में भी इस तरह के टॉन्सिलाइटिस, जिसे आप लोग समझ सकते हैं ये एक भ्रम हो सकता है, लेकिन ये अभी के मौसम में इस वक्त यह इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा फैल रहा है और इसके लिए इसके निदान के लिए स्ट्रेप्टोकोकसिन 200 का इस्तेमाल आपसे करें और यह अपने घर के अन्य सदस्यों को भी दे ताकि यह फैले नहीं और जितना फैला है वह भी जल्दी ठीक हो जाए। इसके अलावा भी स्टेफाइलोकोकस नाम की भी एक इन्फेक्शन होती है, इसी के समकक्ष इसी की तरह की होती है। अगर यह आपको इन्फेक्शन है तो स्टेफाइलोकोक्सिन नाम की एक मेडिसिन भी आती है होम्योपैथी में, वह भी एक नसोड है और यह
200 में इसकी मात्रा 2 से 3 खुराक आवश्यक रूप से लेनी चाहिए। लेकिन अगर आपको साधारणतः गर्म से आए और ठंडा पानी पी लिए, ऐसी स्थिति में अगर आपको ठंड लगी है और इसके साधारण सी टॉन्सिलाइटिस है, यानी कि बिल्कुल सिर्फ टॉन्सिल में ही आपको सूजन है, लालिमा है, तो ऐसी स्थिति के लिए आप अगर तुरंत ही ठंडी लगी हो और तुरंत आपको टॉन्सिल बढ़ गया हो तो आप एकोनाइट 30 का इस्तेमाल कर सकते हैं। एकोनाइट 30 आप दिन में 3 बार 2-2 बूंद लें, बहुत ज़्यादा अच्छा आपको फ़ायदा करेगा। अगर टॉन्सिल में बहुत ज़्यादा पेन है और जल्द ही ठंड लगी और तुरंत ही टॉन्सिल उत्पन्न हुआ है तो आप आधे घंटे के अंदर पर 3 बार एकोनाइट 30 का इस्तेमाल करें। और अगर यह थोड़ा कम हो जाए, इसकी जो तकलीफ है, पीड़ा है, वह कम हो जाए तो इसे आप दिन में 3 बार करें और ये 2 से 3 दिन तक आप ले सकते हैं। इसके अलावा अगर टॉन्सिल में आपको डंक मारने जैसा दर्द हो या सुई चुभने जैसा दर्द महसूस हो तो आप एपिस मेल 30 में आप ले सकते हैं। इससे बहुत ज़्यादा आपको आराम होगा। यह भी सुबह, दोपहर व शाम को 2-2 बूंद लें। बहुत जल्द ही देखेंगे कि आपकी टॉन्सिलाइटिस की समस्या, जो कि सिर्फ और सिर्फ टॉन्सिलाइटिस हो, तब एपिस बहुत अच्छा काम करता है। अगर टॉन्सिलाइटिस की समस्या बार बार आपको उत्पन्न होती हो तो ऐसी स्थिति में आप बेराइटाकार 200 की मात्रा में आप सप्ताह में 2 दिन 2-2 बार आप ले, बहुत ज़्यादा देखेंगे कि आपको आराम होगा। अगर आपको टॉन्सिलाइटिस भी बार बार होती है, साथ में आपको सर्दी जुकाम भी बार बार होता है, तो ऐसी स्थिति में आप बेसलिनम 1 का प्रयोग सप्ताह में 1 बार 2 बूंद आप करें। बहुत अच्छा फायदा होगा और यह कुछ दिनों तक, करीब करीब 1 से 2 महीने तक बेसलिनम 1 की मात्रा उस स्थिति में लें जब आपको बार बार सर्दी, जुकाम, खांसी व साथ में आपको टॉन्सिलाइटिस भी होती रहती हो। तो ऐसी स्थिति में बेसलिनम 1 आप 2 महीने तक सप्ताह में 1 बार 2-2 बूंद आप लें। बहुत ज़्यादा देखेंगे कि आपको फायदा होती है और आप जल्दी ही ठीक हो जाएंगे या टॉन्सिलाइटिस की जो प्रवृत्ति है वह समाप्त हो जाएगी। साथ में अगर आपकी टॉन्सिल पक गई हो और आपका, जब आप मुंह फाड़कर अपने टॉन्सिल की चेक करते हैं और टॉन्सिल पीलापन में रहता हो तो ऐसी स्थिति में हिपरसल्फ बहुत ज़्यादा फायदा करता है। अगर टॉन्सिलाइटिस में लालिमा ज़्यादा है और मुंह में आपका गाढ़ा लार होता हो तो ऐसी स्थिति में मर्कसोल आप लें। अगर आपको ऐसी स्थिति में, टॉन्सिलाइटिस की स्थिति में अगर प्यास बिल्कुल न रहती हो तो आप मर्कसोल लें। अगर यह जानकारी अच्छी लगी तो लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।